फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल श्वेता स्वीट होम। मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं एक और रेसिपी लेकर आई हूं जो एक स्टार्टर रेसिपी है, क्विक एंड इजी एज वेल एज डिलीशियस रेसिपी। तो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे पनीर स्टफ ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। ये आप अपने बच्चों की टिफिन में दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स में खा सकते हैं, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, इवन छोटी मोटी पार्टी में भी आप इसे बहुत जल्दी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा एंड लाइक शेयर कमेंट्स प्लस बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा ताकि मेरा लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम चटनी बना लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है धनिया पत्ता धुला हुआ यानी कोरिएंडर लीव्स, 1 बिग टमाटोज, 1 टमाटर, 4 to 5 क्लोव्स ऑफ गार्लिक एंड सम चिलीज यानी लहसुन और हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने 2 से 3 लिया है, आप अपने अकॉर्डिंगली ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद है तो। एंड सम सॉल्ट, तो नमक स्वाद अनुसार हमें डालना है। अब हम इसे पीस लेंगे फाइन पेस्ट में। तो हमारी कोरिएंडर चटनी बनकर तैयार है। ज़रूरत पड़ने पर आप इसमें पानी डालकर भी पीस सकते हैं। तो अब मैं ये चटनी को निकाल लेती हूँ एक बोल में। अब मैं इसमें मिलाऊंगी कॉटेज चीज स्लाइस में कटे हुए, यानी पनीर स्लाइस में काट लिया है मैंने, आप देख सकते हैं। और इसे हम मैरिनेट कर लेते हैं कोरिएंडर चटनी के साथ। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे मैरिनेट होने दूंगी अराउंड 10 मिनट्स के लिए और इसे हम ढक कर रख देते हैं। अब मैंने ब्रेड को पीसेस में कट कर लिया, आप देख सकते हैं। तो मैं बता देती हूँ, इस तरह से आपको स्लाइस कट करना है 4 पीसेस में एक ब्रेड स्लाइस को। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम स्लाइस को काट लेंगे, ब्रेड स्लाइस को 4 पीसेस में। अब हम बैटर तैयार करेंगे बेसन का पकोड़े के लिए। तो इसके लिए मैंने लिया 200 ग्राम फ्लोर यानी बेसन, 1 पिंच एसोफोइटिडा ऐड करना है यानी हींग, 1 टीस्पून के बराबर टर्मरिक पाउडर, हल्दी, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट यानी नमक स्वाद अनुसार, 1 टीस्पून निगेला सीड, कलौंजी, 1 टीस्पून कैरम सीड यानी अजवाइन एंड रेड चिली ऐड किया है मैंने, लाल मिर्च का पाउडर हाफ टेबल स्पून के बराबर। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंगली भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें 1 टीस्पून के बराबर बेकिंग सोडा ऐड करूंगी यानी खाने वाला सोडा। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। जिस तरह से हमें पकौड़े के लिए ज़रूरत होती है उसी तरह का कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो बैटर हमारा बनकर तैयार है और पनीर भी मैरिनेट हो चुका है आफ्टर 10 मिनट्स। अब हम एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इस तरह से हमें पनीर को प्लेस करना है यानी कॉटेज चीज़। इसके ऊपर आप थोड़ा सा और कोरिएंडर चटनी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से स्प्रेड करके हम दूसरा स्लाइस रखेंगे और थोड़ा सा दबा लेंगे। तो इसी तरह से हम सारा तैयार कर लेते हैं। एक स्लाइस के ऊपर हम पनीर रखेंगे, थोड़ी सी चटनी स्प्रेड कर लेते हैं और दूसरे स्लाइस को इसके ऊपर रखेंगे। तो इस तरह से सारा तैयार कर लेते हैं। तो हमारे ब्रेड स्लाइसेस तैयार है और बैटर भी रेडी है। तेल मैंने ऑलरेडी गरम कर लिया था। अब हम इसे कुक करेंगे मीडियम हॉट ऑयल में। तो तेल पहले अच्छे से गरम कर लेना है हमें और फिर हम मीडियम हॉट ऑयल में इसे तलेंगे। तो थोड़ा सा हम प्रेस कर लेते हैं और बैटर में इस तरह से हमें डिप करते हुए डालते जाना है ऑयल में। तो एक बार में जितना पैन में हमारा आ जाए उतना हमने डाल दिया है। अब हम इसे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। एक तरफ से हो जाने के बाद हम इसे फ्लिप कर लेंगे।
तो ये दोनों तरफ से सीख चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं स्ट्रेनर की हेल्प से ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना है ये। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं सेम प्रोसेस से। अच्छे से कोट करते हुए हमें डिप करके सेक लेना है पकोड़े को। तो फ्रेंड्स दूसरा बैच भी बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया और खाने में उतना ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स आपको मैं इसे कट करके भी दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स यमी पकौड़ा बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स इसे एंजॉय कीजिए विद टोमेटो सॉस। एंड फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डू नॉट फॉरगेट टू वॉच माय लेटेस्ट अपकमिंग वीडियोज़।